ਸਿੱਖਾ ਸਟੂਡੈਂਟਸ, ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿਆਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਪੀ ਬੋਧ। ਲਿਖਤ ਦਾ ਆਧਾਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਲਿਪੀ। ਜਿਵੇਂ ਹਿੰਦੀ ਵਾਸਤੇ ਸਾਨੂੰ ਦੇਵਨਾਗਰੀ ਆਉਣੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਨਾ, ਅਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵਾਸਤੇ ਸਾਨੂੰ ਗੁਰਮੁਖੀ ਲਿਪੀ ਆਉਣੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਕਿਸੇ ਭਾਸ਼ਾ ਵਿਚਲੇ ਬੋਲਾਂ ਨੂੰ ਲਿਖਤ ਵਿੱਚ ਵਰਤੇ ਜਾਂਦੇ ਚਿੰਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਮੂਹ ਨੂੰ ਲਿਪੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇੰਝ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਧੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਕੇ ਭਾਸ਼ਾ ਬਣਦੀ ਹੈ, ਤਿਵੇਂ ਧੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਲਿਖਤੀ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਅੰਕਿਤ ਕਰਨ ਲਈ ਵਰਤੇ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਚਿੰਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਕੇ ਲਿਪੀ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਹਰ ਭਾਸ਼ਾ ਦੀ ਆਪਣੀ ਲਿਪੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਹਿੰਦੀ ਭਾਸ਼ਾ ਵਾਸਤੇ ਦੇਵਨਾਗਰੀ, ਉਰਦੂ ਭਾਸ਼ਾ ਵਾਸਤੇ ਫਾਰਸੀ ਲਿਪੀ, ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਭਾਸ਼ਾ ਵਾਸਤੇ ਰੋਮਨ ਲਿਪੀ, ਹੈ ਨਾ, ਇਸੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਸ਼ਾ ਵਾਸਤੇ ਗੁਰਮੁਖੀ ਲਿਪੀ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਗੁਰਮੁਖੀ ਲਿਪੀ ਕਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਇਹ ਲਿਪੀ ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਸ਼ਾ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਲਈ ਪੂਰਨ ਤੌਰ 'ਤੇ ਢੁੱਕਵੀਂ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਸ਼ਾ ਨੂੰ ਲਿਖਣ ਲਈ ਗੁਰਮੁਖੀ ਲਿਪੀ ਦੀ ਹੀ ਵਰਤੋਂ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਲਿਪੀ ਅਤੇ ਵਰਣਮਾਲਾ। ਗੁਰਮੁਖੀ ਦੇ ਸਾਰੇ ਅੱਖਰਾਂ ਦੇ ਲਗਾਂ ਆਦਿ ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਕੇ ਗੁਰਮੁਖੀ ਲਿਪੀ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਗੁਰਮੁਖੀ ਅੱਖਰ ਜਦੋਂ ਪਰੰਪਰਾਗਤ ਨਿਸ਼ਚਿਤ ਤਰਤੀਬ ਵਿੱਚ ਰੱਖੇ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਤਾਂ ਉਸ ਨੂੰ ਗੁਰਮੁਖੀ ਵਰਣਮਾਲਾ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ। ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਜਮਾਤ ਦੀ ਪਾਠ ਪੁਸਤਕ ਵਿੱਚ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਸਿਖਾਉਣ ਲਈ ਇਹੋ ਵਰਣਮਾਲਾ ਪੜ੍ਹਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਗੁਰਮੁਖੀ ਵਰਣਮਾਲਾ ਹੇਠ ਕਿਹੜੇ ਸ਼ਬਦ ਆਉਂਦੇ ਆ? ਊੜਾ, ਐੜਾ, ਈੜੀ, ਸੱਸਾ, ਹਾਹਾ, ਕੱਕਾ, ਖੱਕਾ, ਮਤਲਬ ਰਾੜੇ ਤੱਕ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਰਣ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਫਾਰਸੀ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਆ ਗਏ ਆ, ਫਾਰਸੀ ਦੇ ਉਚਾਰਨ ਵਾਸਤੇ ਸੱਸੇ ਪੈਰ ਬਿੰਦੀ, ਖੱਕੇ ਪੈਰ ਬਿੰਦੀ, ਗੱਗੇ ਪੈਰ ਬਿੰਦੀ, ਜੱਜੇ ਪੈਰ ਬਿੰਦੀ, ਫੱਫੇ ਪੈਰ ਬਿੰਦੀ, ਲੱਲੇ ਪੈਰ ਬਿੰਦੀ ਵੀ ਐਡ ਹੋ ਗਿਆ। ਤਾਂ ਕੁਛ ਕਿੰਨੇ ਹੋ ਗਏ? ਟੋਟਲ 41 ਹੋ ਗਏ ਇਹ। ਠੀਕ ਹੈ, ਗੁਰਮੁਖੀ ਵਰਣਮਾਲਾ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਆ, ਪਹਿਲਾਂ ਊੜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਰਾੜੇ ਤੱਕ 35 ਅੱਖਰ ਹੁੰਦੇ ਸਨ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਸਦਾ ਨਾਂ ਸੀ 35। ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨੂੰ 35 ਅੱਖਰ ਹੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਫਿਰ ਅਰਬੀ ਫਾਰਸੀ ਧੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਲਿਖਤੀ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਅੰਕਿਤ ਕਰਨ ਲਈ ਸੱਸੇ ਪੈਰ ਬਿੰਦੀ, ਖੱਕੇ ਪੈਰ ਬਿੰਦੀ, ਜੱਜੇ ਪੈਰ ਬਿੰਦੀ, ਫੱਫੇ ਪੈਰ ਬਿੰਦੀ ਆਦਿ 5 ਅੱਖਰ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਪ੍ਰਚਲਿਤ ਸੱਸਾ, ਖੱਖਾ, ਗੱਗਾ, ਜੱਜਾ, ਫੱਫਾ ਅੱਖਰਾਂ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਵਿੱਚ ਬਿੰਦੀ ਲਾ ਕੇ ਬਣਾਏ ਗਏ। ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਲੱਲੇ ਪੈਰ ਬਿੰਦੀ ਧੁਨੀ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਬੋਲਣ ਵੇਲੇ ਜੀਵ ਤਾਲੂ ਨੂੰ ਛੂੰਹਦੀ ਹੈ, ਬੋਲ ਕੇ ਦੇਖ ਲਓ ਤੁਸੀਂ, ਲੱਲਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਲਾ, ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਆ ਹੈਗਾ, ਜਿਹੜੀ ਜੀਵ ਹੈ ਆਪਣੀ ਤਾਲੂ ਨੂੰ ਛੂੰਹਦੀ ਹੈ, ਨੂੰ ਅੰਕਿਤ ਕਰਨ ਲਈ ਲੱਲਾ ਅੱਖਰ ਦੇ ਪੈਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾ ਕੇ ਲੱਲਾ ਬਿੰਦੀ ਅੱਖਰ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਜਦਕਿ ਬਿਨਾਂ ਪੈਰ ਬਿੰਦੀ ਲੱਲਾ ਅੱਖਰ ਲ ਦੀ ਉਸ ਧੁਨੀ ਨੂੰ ਅੰਕਿਤ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਬੋਲਣ ਵੇਲੇ ਜੀਵ ਦੰਦਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰਲੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਛੂੰਹਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਰਮੁਖੀ ਵਰਣਮਾਲਾ ਦੇ 41 ਅੱਖਰ ਹਨ। ਕਿੰਨੇ? 41, 41 ਅੱਖਰ। ਸੱਸਾ ਤੋਂ ਪੈਰ ਬਿੰਦੀ ਵਾਲੇ ਲੱਲੇ ਤੱਕ 38 ਅੱਖਰ ਵਿਅੰਜਨ ਧੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਗਿਣੇ ਅੰਕਿਤ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਊੜਾ, ਐੜਾ, ਈੜੀ 3 ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਸਵਰ ਧੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਅੰਕਿਤ ਕਰਦੇ ਆ। ਸਵਰ ਧੁਨੀਆਂ 10 ਹਨ। ਊੜਾ, ਐੜਾ, ਈੜੀ ਅੱਖਰ ਸਵਰ ਵਾਹਕ ਅੱਖਰ ਹਨ। ਇਹ ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਸ਼ਾ ਦੀਆਂ ਇਹਨਾਂ 10 ਸਵਰ ਧੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਅੰਕਿਤ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਐੜਾ, ਐੜਾ ਕੰਨਾ, ਈੜੀ, ਈੜੀ ਸਿਹਾਰੀ, ਹੈ ਨਾ, ਈੜੀ ਬਿਹਾਰੀ, ਊੜਾ ਔਂਕੜ, ਊੜਾ ਦਲੌਂਕੜ, ਈੜੀ ਲਾਮ, ਐੜਾ ਦਲਾਮਾ, ਊੜੇ ਦਾ ਮੂੰਹ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਊੜਾ, ਉਹਨੂੰ ਓ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਐੜਾ ਕਨੋੜਾ ਆਊ। ਇਹ ਮੈਂ ਪਿਛਲੇ ਚੈਪਟਰ 'ਚ ਵੀ ਕਰਾ ਚੁੱਕੀ ਹਾਂ। ਅੱਗੇ ਹੈਗਾ ਅੱਖਰ ਅਤੇ ਲਗਾਂ। ਇਹ ਵੀ ਸਾਰੇ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੁਣ ਲਈਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਪੇਪਰ 'ਚ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਪੁੱਛੇ ਜਾਂਦੇ ਕੁਸ਼ਚਨ। ਪੰਜਾਬੀ ਧੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਬਣਦੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਨੂੰ ਅੰਕਿਤ ਕਰਨ ਲਈ ਗੁਰਮੁਖੀ ਅੱਖਰਾਂ ਨਾਲ ਕੁਝ ਲਗਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਹਨ। ਲਗਾਂ ਸਵਰ ਧੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਅੰਕਿਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਲਿਪੀ ਚਿੰਨ੍ਹ ਹਨ। ਲਗਾਂ ਦਾ ਅੱਖਰਾਂ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਪ੍ਰਯੋਗ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਇਹ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਅੱਖਰ ਨਾਲ ਹੀ ਲੱਗਦੀਆਂ ਹਨ। ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੀ ਲਗਾਂ ਹਨ, ਇਹ ਸਾਰੀ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਅੱਖਰ ਨਾਲ ਲੱਗਦੀਆਂ। ਬਿਨਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਜੇ ਅਸੀਂ ਇਕੱਲੀ ਲਾਮ ਲਗਾ ਦਈਏ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ, ਹੈ ਨਾ, ਇਕੱਲਾ ਕੰਨਾ ਲਗਾ ਦਈਏ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ, ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਸ਼ਬਦ ਜ਼ਰੂਰੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ। ਮੁਕਤਾ, ਮੁਕਤਾ ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸਵਰ ਧੁਨੀ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ, ਪਰ ਇਸ ਦਾ ਕੋਈ ਚਿੰਨ੍ਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਪੰਜਾਬੀ ਲਿਖਣ ਵੇਲੇ ਜਿਹੜੇ ਅੱਖਰਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਲਗ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ, ਉਹਨਾਂ ਅੱਖਰਾਂ ਨੂੰ ਮੁਕਤਾ ਲਗ ਵਾਲੇ ਅੱਖਰ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅਜਿਹੇ ਅੱਖਰਾਂ ਵਿੱਚ ਐੜਾ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸ਼ਾਮਲ ਸਮਝੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਘਰ, ਹੁਣ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਘੱਗਾ ਰਾਰਾ ਘਰ ਆ, ਪਰ ਵਿੱਚ ਅਦਿਸ ਧੁਨੀ ਮੁਕਤਾ ਧੁਨੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਪੜ ਪੱਪਾ ਰਾੜੇ ਦੇ ਪੈਰ 'ਚ ਹਾਹਾ, ਪਰ ਅਦਿਸ ਧੁਨੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਸਰ ਘਰ, ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਜ਼ਰੂਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਮੁਕਤਾ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸੰਸਕ੍ਰਿਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਅ ਜੋੜ ਲਗਾ ਕੇ ਹੀ ਸ਼ਬਦ ਪੂਰਾ ਬਣਦਾ, ਸੰਸਕ੍ਰਿਤ ਦਾ ਰੂਲ ਹੈ। ਅ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਸ਼ਬਦ ਹਮੇਸ਼ਾ ਅੱਧਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸਾਊਂਡ, ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਸਾਊਂਡ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਅ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਜ਼ਰੂਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ।
कोई नाम अ तो बगैर पूरा नहीं है, ए तो बगैर पूरा नहीं होंदा। कन्ना यह लग आ सुर धुनी का चिन्ह है। कन्ना अक्षर तो पिछे लगता है, ये लंबाई विच अक्षर तो अद्धा होंदा है। कन्ना लग जिस अक्षर पिछे लगती है उस नाल आ धुनी की आवाज़ जुड़ जाती है, जिवें कार हार भरा पढ़ा पढ़ा लिखा समझा। हुण नाल लग्या लग्या कन्ना लग्या तां गुरमुखी दे इस चिन्ह की वरतों ऊड़ा अते ईड़ी अक्षरां तो बिना बाकी सारे अक्षरां नाल लगती है। जिथे ऊड़ा लग्या होएगा ईड़ी लगी उत्थे कन्ना नहीं लगेगा उन्हां दे नाल। सियारी यह लग ईड़ी सियारी स्वर धुनी का सूचक है। इसनों सियारी लग कहा जाता है, ये अक्षर तो पहला लगती है। जेड़े अक्षर नाल सियारी की वरतों हुंदी है उस अक्षर विच्चों ईड़ी सियारी लघु स्वर की आवाज़ निकलती है, जिवें लिख मिर्च किसान इंग्लैंड इधर विचार शहर नहर कहर बलिहार बनाया सुनाया आदि। इस लग की वरतों ऊड़ा अते ऐड़ा नूं छड्ड के बाकी सारे अक्षरां नाल लग हो जाती है। ठीक है, अजोकी पंजाबी विच शब्द दे अंतले अक्षर नाल इस दी वरतों बहुत घट हुंदी है। जिहड़ा एंड वाला अक्षर आ उहना कदी सिहारी नहीं लगदी, बहुत घट लगदी नहीं है। अगे अगे शब्द बिहारी, यह लग ईड़ी बिहारी स्वर धुनी दी सूचक है। इसनों बिहारी लग कहा जाता है, ये अक्षर तो बिना लग बाद लगती है। इस जिस अक्षर नाल बिहारी लगती है वह अक्षर का शब्द विच्चों ईड़ी बिहारी दीर्घ धुनी। हूँ जिहड़ा सीगा ऐड़ा उड़ा उकड़ ईड़ी सिहारी तुहानू मैं पिछली वीडियो भी दस्या होया, ये सारी है हरसव धुनियाँ मतलब लघु धुनियाँ। तो जिहड़ी बिहारी हो गई तो यह हो गई ये दीर्घ स्वर है। जिवें शीतल गरीब अमीर सर्दी गर्मी ये लग ऊड़ा ते ऐड़ा अक्षर नाल नहीं लगती। हुण हैगा औंकड़, औंकड़ कि होंगी है ऊड़े नूं औंकड़ मतलब छोटी ऊ की मात्रा आवाज कह दो असीं ना जिहड़े हिंदी जानते हो तो ऊ समझते ना छोटा ऊ है ना। तो स्वर धुनी का चिन्ह है ऊड़े नूं औंकड़। इस दी वरतों अक्षर दे हेठां हुंदी है, जेड़े अक्षर नाल इस दी वरतों हुंदी है उस विच लघु स्वर धुनी दी आवाज़ जुड़ जाती है। देखो मैं तुहानूं कहा ना भी उड़ा औंकड़ जिहड़ी हैगी है ना औंकड़ इह जिहड़ी लघु लघु जां हरसव स्वर वास्ते धुनी वास्ते यूज़ हुंदी है। जिवें चुस्त दुरुस्त मनुख हुनर मुड़ जुड़ टुट चुक घसुन आदि। ऐड़ा अते ईड़ी अक्षरां नाल इस दी वरतों नहीं हुंदी। अजोकी पंजाबी विच शब्द के अंतले अक्षर नाल इस दी वरतों आम नहीं होंदी। हुण हैगा दुलौंकड़, दुलौंकड़ इहनूं वड्डे ऊ दी मात्रा कहिंदे आ है ना हिंदी वाले। यह लग ऊड़े नूं दुलौंकड़ स्वर धुनी दा चिन्ह है। यह औंकड़ लग ना वाक वांग अक्षर दे हेठां लाई जांदी है। जिस अक्षर नाल दुलौंकड़ लाई जांदी है उस नाल ऊड़े नूं दुलौंकड़ दीर्घ स्वर धुनी दी आवाज़ जुड़ जाती है, जिवें खून पूज सूरज पूजा स्कूल जलूस कपूरथला अकाओ पढ़ाओ पढ़ाकू आदि। ऐड़ा अते ईड़ी नाल इस लग दी वरतों नहीं हुंदी। हुण मैं लां, लां मतलब जी छोटी ए दी मात्रा ए, ठीक है लां। यह लग ईड़ी लाम स्वर धुनी दा चिन्ह है। यह अक्षर दे अंतले उत्ते लाई जांदी है। जिस अक्षर नाल लां लग दी वरतों हुंदी है उस नाल ईड़ी लाम दीर्घ सुर धुनी दी आवाज़ जुड़ जाती है, जिवें चेत केस तेल अटेरन तरेसेवा पहाड़ी पहाड़े आदि। जिस लग दी वरतों ऊड़ा ते ऐड़ा नाल नहीं हुंदी, इस लग दी वरतों ऊड़ा ते ऐड़ा नाल नहीं हुंदी। हुण दुलावां, दुलावां इहनूं कहिंदे वड्डियां वड्डी इहदी मात्रा है ना दुलावां। यह लग ऐड़ा दुलावां स्वर धुनी। हुण देखो भी ईड़ी नाल लाम जिहड़ी लगेगी सिर्फ ईड़ी दे नाल लगेगी, ठीक है ऐड़े नाल कदे लाम नहीं लगदी। ऐड़े नाल क्या लगदा दुलावां लगदियां, ठीक है ऐड़े नाल दुलावां स्वर धुनी दा चिन्ह है। लां वांग यह लग भी अक्षर दे उत्ते लाई जांदी है। जिस अक्षर नाल इस दी वरतों हुंदी है उस नाल ऐ दीर्घ धुनी की आवाज़ जुड़ जाती है, जिदा
सैंत फैलना हुसैन निरपे फैशन आदि यह लग ऊड़ा ते इड़ी नाल नहीं लाई जाती। अगे हैगा होड़ा छोटे ओ दी मात्रा होड़ा ठीक है। यह लग ओ स्वर धुनी का चिन्ह है ये अक्षर के उत्ते लगती है जिस अक्षर नाल होड़ा लगता है उस नाल ओ स्वर की दीर्घ धुनि जुड़ जाती है जिमें मोर कटोरा परलो आदि जो ये लग ऊड़ा अक्षर नाल आउनी आउंदी आउनी सॉरी लाउनी है हुंदी है तां ऊड़े दा केवल मूँह खोल दिता जांदा है ठीक है। ऐड़ा अते ईड़ी नाल इसकी वरतों नहीं हुंदी। अगे है कनोड़ा कनोड़ा जिहनूं बड़े ओ दी मात्रा कहिंदे है यह लग ऐड़ा कनोड़ा स्वर धुनी दा चिन्ह है होड़ा लग वांग ये भी अक्षर के उत्ते लगती है जिस अक्षर उत्ते कनोड़ा लगता है उस नाल ऐड़ा कनोड़ा की आवाज़ जुड़ जाती है जिवें औकड़ सौण दौण धौण रौनक अलौकिक जलो आदि यह लग ऊड़ा ते ईड़ी नाल नहीं लगती। हुण आंदे अगे लगाखर लगाखर की हुंदे आ यह एक तरह के लिपि चिन्ह हैं जिन्हां की वरतों लगे अक्षरां नाल कीती जांदी है यह शब्दां दे उच्चारण विच खास योगदान पाउंदे हन। पंजाबी भाषा दे व्याकरण विच इन्हां दी गिणती तीन मिथी गई है बिंदी टिप्पी ते अदक। हुण क्वेश्चन आ जांदा है कि बिंदी टिप्पी ते अदक की है यह की है लगाखर है ठीक है। जां क्वेश्चन आएगा कि पंजाबी भाषा च लगाखर कहड़े आ तो ऑप्शन जो बिंदी टिप्पी अदक लिखा है तो आंसर सही होएगा ठीक है। बिंदी अते टिप्पी ये चिन्ह नासकी स्वर धुनिया नू अंकित करने वाले वरते जाते हैं। बिंदी अते टिप्पी की आवाज़ विच कोई अंतर नहीं है ये दोवें चिन्ह लगां दे नाल आउंदे हन इसलिए इन्हां नू लगाखर कहिंदे हन। किसी अक्षर नाल दो लगां इकट्ठियां नहीं आउंदियां एक लग अते उस नाल बिंदी दा जां टिप्पी दा चिन्ह आ सकता है जिमें उंगली हुण उड़े नू औंकड़ बिंदी कग्गा लल्ला बिहारी क्या बन गया उंगली ऐड़े नू कन्ना बिंदी डड्डे नू कन्ना क्या बन गया आंडा इंजन है ईड़ी सिहारी टिप्पी जज्जा नाणा इंजन मी है तो मम्मा बिहारी बिंदी हाहा मी गूंद गग्गा दलौंकड़ टिप्पी दद्दा गूंद पौं पब्बा कनोड़ा बिंदी पौं तुस धौंसा तद्दा कनोड़ा बिंदी सस्सा कन्ना धौंसा गेंद गग्गा लाम बिंदी दद्दा गेंद गैंडा गग्गा दलामा बिंदी डड्डा कन्ना गैंडा आदि। बिंदी अते टिप्पी की वरतों लगाखर अनुसार लगा अनुसार हुंदी है। मुक्ता सिहारी औंकड़ दुलैंकड़ नाल टिप्पी की वरतों हुंदी है जिमें भन संग सिंह पिनी मुंडा झुंड मूह गूंद आदि। बिंदी की वरतों कन्ना बिहारी ला दुलावा होड़ा अते कनोड़ा नाल हुंदी है जिमें बांदर आंडा नींद पींग गोंदा गेंदा बैंगन सैकड़ा गेंद कद्दों धौंस जौ आदि। इन्हां नियमों विच छोट ये है कि ऊड़ा अक्षर नू लगे औंकड़ अते दुलैंकड़ नाल टिप्पी बिंदी लगती है ऊड़े नाल हमेशा टिप्पी की वरतों नहीं हुंदी बिंदी की वरतों हुंदी है। अदक यह दबाव जां बल दा चिन्ह है शब्द विच जे किसी धुनी उत्ते दबाव जां खास बल देना होवे तां उस धुनी नू अंकित करन वाले अक्षर तों पहलां अक्षर उत्ते अदक दा चिन्ह लाया जांदा है। अदक की वरतों केवल मुक्ता सिहारी जां औंकड़ लगां नाल कीती जांदी है जिवें बट पित कुत्ता आदि मतलब जिहड़ा कोई वर्ड दब के बोलिया जांदा है। हुण हिंदी दे विच तां क्या हुंदा कि शब्द अद्धा हो जांदा है जिहड़ा सच्चा लिखणा तां सस्सा च अद्धा च पूरा ठीक है सच्चा ते बच्चा लिखणा तां बब्बा अद्धा च चच्चा पूरा ओ नाल कन्ना ते पंजाबी दे विच हुण अद्धा शब्द तां आंदा नहीं है उहदी जगह क्या लग जांदा अद्धक लग जांदी है। दुत अक्षर हुंदे जिहड़े पैर च लिखे जांदे आ। गुरमुखी लिपि विच हाहा रारा वाहवा तिन अजिहे अक्षर हन जिन्हां दी वरतों इन्हां दे मूल रूप विच अर्थात आम चिन्हां वांग भी कीती जा सकदी है ते व्यंजन अक्षरां दे पैरां दे विच भी पा के कीती जांदी है। तां जिवें पाड़ प
पप्पा राड़ा पैर च हाहा है ना, प्रेम पप्पा पैर च रारा, लाम मम्मा प्रेम, स्वर सस्सा वाहवा रारा, सस्से दे पैर च वाहवा रारा स्वर आदि। तो जो क्वेश्चन आ जाता है कि पंजाबी अक्षर दे पंजाबी गुरमुखी दे विच दूत अक्षर किन्ने हैं, तो तीन है, केड़े केड़े है, हाहा रारा ते वाहवा। क्वेश्चन हमेशा आंदे ही है ये अक्षर तकरीबन। इन्हां दूत अक्षरां नूं जुड़वे जां संयुक्त अक्षर भी कहा जाता है। सुंदर लिखाई दा आधार, सुंदर लिखाई दे दो मुख लक्षण हन, पहला यह कि लिखिया होया सौखी तरह पढ़िया जावे अते किसी प्रकार दा भुलेखा ना पवे, दूजा यह कि लिखाई लिखिया होया अखां नूं सोहना लगे। पंजाबी भाषा च सिर्फ ऊड़ा ही है जिहड़ा बाकी अक्षरां नालों ऊंचाई दे विच वड्डा है, बाकी सारयां दी ऊंचाई बराबर है, ठीक है, ते इन्हां दी आकार दे विच कोई फर्क नहीं है। अक्षरां नाल लगिया नगा ते टिप्पी अद्धक आदि चिन्ह अक्षरां दे खास अनुपात विच हुंदे हन, उन्हां दे लाउण दी थां निश्चित हुंदी है। तो शब्दां विच अक्षरां दे अते वाक विच शब्दां दी आपसी बिथ समान होनी चाहीदी है। कागज़ उत्ते हाशिया छड्डन, पैरा बनाउण, विश्राम चिन्ह अते शब्द जोड़ां बारे सुचेत रहण नाल लिखाई सोहणी हो जाती है। यह तो चल कुछ नियम आ जिहड़े, जिद्दां हुण स्टैनो वाले बच्चे हैगे उन्होंने कुछ पंजाबी दे जिहड़े थोड़े नियमां दा पता होना चाहिए, अगले ने कुछ बोलता तुहानूं पता समझ भी होनी चाहिए कि यह नियम है कित्थे कित्थे लगने हैगे है, ठीक है।